हेलो गाइस, आज मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि मौसम बदलते हुए ना हम सबको खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है और ये मेरा बेस्ट इलाज है। अगर आप इस ट्रीटमेंट को करेंगे तो आप देखेंगे एक ही बार में आपकी खांसी ठीक हुई। पहले इंग्रेडिएंट्स देखिए, ये है अनार के सूखे छिलके, ये है तुलसी के पत्ते, ये है लौंग और ये है काली मिर्च के दाने। अगर पाउडर है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये है मुलेठी और ये है अजवाइन। आपको क्या करना है, पैन में 1 गिलास पानी डालना है, जितना आप पी सकते हैं उस हिसाब से, और सारा सामान इसमें आपको डाल देना है, जितना भी है सारा डाल देना है। मुलट्ठी मैंने थोड़ी सी डाली, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इसको हम बॉईल होने तक पकाएंगे। जब ये बिल्कुल जितना आप पी सकते हैं, थोड़ा सा रह जाए, मतलब आप समझ लीजिए कि 1/4 रह जाए, तो आप इसको कप में छान के उसमें मीठा मिला के, चाहे शहद मिलाएं चाहे हल्का सा चीनी मिला के, अगर ऐसे ही पी सकते हैं तो ज़्यादा बेटर है। मैं तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी ऐड कर देती हूँ कई बार, तो आप पी सकते हैं इसको। तो आप देखेंगे कि एक ही बार में अगर आपने 1 या 2 बार इसे पी लिया तो आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। थैंक यू।